हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल मल्टी हीरोज लाइफ। साथियों, आयुर्वेद में कफ के कारण और उससे बचाव के तरीके बताए गए हैं, जो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथियों, हम इस चैनल में आपके लिए आयुर्वेदिक और घरेलू उपाय लेकर आते हैं और हम जो भी जानकारियाँ और नुस्खे आपको बताते हैं वे पूरी रिसर्च और एक्सपर्ट्स की राय से होते हैं, ताकि आप हमेशा स्वस्थ और खुशहाल रहें। यदि आप चाहते हैं कि हेल्थ से रिलेटेड जानकारियां आप तक पहुंचती रहें, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, ताकि सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। दोस्तों, जैसे सभी जानते हैं, सर्दी का मौसम आ ही गया है। इस मौसम की अनेक समस्याओं में से एक समस्या कफ भी है और कफ होने के अनेक कारण होते हैं, जिसमें से सबसे बड़ा कारण सिर, पैर, छाती और कान पर लगने वाली ठंडी हवा होती है। तो दोस्तों, कफ से बचाव या उपचार के लिए प्राकृतिक चिकित्सा बेहद फायदेमंद होती है, जिससे आप आसानी से अपने घर पर ही आयुर्वेदिक नुस्खों के द्वारा कफ से बचाव और उसके उपचार कर सकते हैं। तो दोस्तों, पहले जान लेते हैं क्या है कफ बनने के कारण। दोस्तों, कफकारी आहार की अधिकता से सेवन करना कफ बनने का कारण होता है। चिकने, बहुत ठंडे पदार्थों का अधिक सेवन भी कफ बनने का कारण होता है। मीठे और भारी पदार्थों का अधिक सेवन, चावल, उड़द, मक्खन, मांसाहार और खट्टे रस वाले पदार्थों का सेवन भी कफ बनाता है। और दोस्तों, असंयमित दिनचर्या, जैसे दिन में सोना, देर तक सोए रहना, ज़्यादा देर बैठे बैठे काम करना, आलस्यपूर्ण दिनचर्या, योग, व्यायाम अथवा श्रम का अभाव आदि से भी कफ बढ़ता है। दोस्तों, अधिक शीत सहने से भी कफ बढ़ सकता है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कफ को रोकने व उसको ख़त्म करने के आयुर्वेदिक उपाय। दोस्तों, सबसे पहले तो उपरोक्त कारणों को दूर करते हुए कफकारी पदार्थों का सेवन बंद करना चाहिए, शीतल आहार बंद करना चाहिए और सुबह नमक हल्दी युक्त गुनगुने पानी के गरारे करें। और दोस्तों, ऐसा सर्दी के पूरे मौसम में करें। इससे आप कफ की समस्या से बचे रहेंगे और आपका गला भी तरोताज़ा रहेगा। पेट को साफ रखें और कब्ज ना रहने दें। कब्ज रहने से भी कभी कभी कफ की समस्या आ जाती है। दोस्तों, सुबह खाली पेट उठकर शहद मिला गुनगुना पानी पीने से भी कफ की समस्या दूर होती है। साथियों, त्रिफला, चना, आंवला, गिलोय, लहसुन और नीम आदि पदार्थ कफ को शांत करते हैं। जितना हो सके इनका सेवन करें। दोस्तों, रात को ज्यादा खाने से भी सुबह कोल्ड हो जाता है, इसीलिए कफ शमन के लिए रात में हल्का ही भोजन करें। उबले व स्वच्छ जल का सेवन करना चाहिए। ठंडे पानी की जगह हल्के गुनगुने पानी से स्नान करें। और दोस्तों, गर्म वातावरण में रहना, समय पर सोना, समय पर जागना, समय पर खाना आदि कफ दूर करने के उत्तम उपाय हैं। साथियों, कच्ची सब्जियां, फल, सब्जियों का रस, फलों का रस, नारियल पानी, नींबू पानी, हल्दी युक्त दूध आदि आहार तथा रसा आहार को अपनी दिनचर्या में शामिल करना चाहिए और दैनिक जरूरतों के अनुसार लेना चाहिए। और दोस्तों, एक साथ ठंडा गर्म खाना और बंद कमरे में रहने से भी बचना चाहिए। दोस्तों, अजवाइन के पानी से भाप लें। सौंफ, अदरक, इलायची, तुलसी पत्ता, मुलेठी, पुदीने का काढ़ा दिन में 1 से 2 बार लें या फिर ग्रीन टी का इस्तेमाल करें। और दोस्तों, दिन भर में 1-2 बार नाक में बादाम का तेल भी लगाएं। इससे भी कफ की समस्या दूर होती है। तो दोस्तों, ये हमने आपको बताया। यदि आप सर्दी के मौसम में कफ से परेशान हैं, तो उस कफ को दूर करने के बेहद ही आसान और घरेलू उपाय। हमें उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी आपके लिए लाभदायक होगी। ऐसी ही जानकारियाँ हम आपके लिए आगे भी लाते रहेंगे। बाय, टेक केयर, बी हैप्पी। धन्यवाद।